Good morning everyone. In our last video we have done the comparison of adjectives, and today's topic is the next level of that topic, and it is the order and sequence of the adjectives. How do we use different adjectives in a sentence? Now first of all, let us have a recap of what an adjective is. An adjective is a word that is used to describe or qualify a noun or a pronoun. It is a sweet mango. Here the word sweet is describing the word mango. This is only one adjective used in this sentence. Suppose we are using more than one adjective in a sentence, so what is the order that we follow? When more than one adjective is used to modify a single noun, they are used or placed in a certain order. They usually follow a certain order. What is that order? First of all, a determiner is used, then an opinion, then a size, then age, then shape, then color, then material, and then purpose. And finally, the noun for which these adjectives are used to describe, that is used. Now I am going to repeat the sequence once again. What is the sequence? In which sequence we follow the adjectives? In which sequence the adjectives are written? So first of all, a determiner adjective is placed, then an opinion is placed, then a size is placed, then age, after that shape, then color, then material, and finally the purpose is used before a noun if we are using more than one adjective in a sentence. Now let us talk about these words, these adjectives, one by one. First one is a determiner. The very first adjective which is used is a determiner. What is a determiner? A determiner is a word that is used before a noun to give additional information about that noun. किसी noun के साथ जो additional information देने के लिए particular words or adjectives use होते हैं, they are called determiners. Now, which are the things that are used as determiners? Determiners में कौन कौन सी चीजें हैं जो fall करती हैं? First of all, the articles, then demonstrative adjectives, then all the possessives, and then the quantitative adjectives जितने भी हैं वो सब determiners की तरह use होते हैं. Articles we know, a, an, and the are the articles. First of all, अगर किसी sentence में हम adjectives का order follow कर रहे हैं तो सबसे पहले article का इस्तेमाल किया जाएगा, अगर article का option है तो. Then demonstrative adjective का इस्तेमाल किया जाएगा. This, that, these, those, most of the sentence begin with all these determiners. Determiners के साथ ही कोई ना कोई sentence, हर sentence जो है वो determiner के साथ, कोई ना कोई determiner के साथ begin होता है. Whether it is an article, whether it is a demonstrative, whether it is a possessive or a quantitative adjective. Now what are demonstrative adjectives? जो point out करने के लिए जो words use होते हैं, this, that, these and those, these are called demonstrative adjectives. Then possessives. After that possessive adjectives use किए जाते हैं किसी भी sentence को begin करने के लिए, like my, our, your, her, their, etc. अगर possessives भी नहीं है तो फाइनली क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव्स, न्यूमरिक जो होते हैं वो यूज किए जाते हैं, या क्वांटिटेटिव्स यूज किए जाते हैं, लाइक सम, फ्यू एंड लिटिल. बिकॉज मोस्ट ऑफ द सेंटेंस बिगिन विद द डिटरमिनर ओनली, डिटरमिनर के साथ ही हमारा कोई सेंटेंस बिगिन होता है, तो सबसे पहले जो एडजेक्टिव यूज होगा सीरीज में वो है डिटरमिनर. सेकेंड वन इज एन ओपिनियन. अब ओपिनियन यूज होता है. अब ओपिनियन क्या होता है? वॉट वी थिंक अबाउट समथिंग और समवन इज कॉल्ड आर ओपिनियन. हमारा ओपिनियन मतलब हम किसी चीज या किसी व्यक्ति के बारे में क्या सोचते हैं, हमारी क्या धारणा है, हमारा क्या विचार है, दैट इज कॉल्ड ओपिनियन. अब ओपिनियन में क्या क्या यूज होते हैं? ब्यूटिफुल, लवली, बैड, डिलीशियस, एक्सपेंसिव, दीज आर कॉल्ड ओपिनियंस. ऐसे ओपिनियंस अगर यूज हो रहे हैं सेंटेंस में तो डिटरमिनर के बाद ओपिनियन का इस्तेमाल होगा सीरीज के अकॉर्डिंग. देन थर्ड वन इज द साइज. इसके बाद द एडजेक्टिव दैट टेल्स अस अबाउट द साइज, कि जो एडजेक्टिव हमें नाउन के साइज के बारे में बताता है कि हाउ बिग और हाउ स्मॉल समथिंग इज, कि कोई चीज कितनी बड़ी है या कितनी छोटी है.
उसके अकॉर्डिंग हम एडजेक्टिव का इस्तेमाल करते हैं। और जो वर्ड है बिग, लार्ज, ह्यूज, अनॉर्मस, लिटिल एटसेट्रा, ये जो वर्ड्स हैं ये हमें साइज को डिस्क्राइब करते हैं। तो सीरीज में जो नेक्स्ट एडजेक्टिव फॉल करता है दैट इज द साइज। नेक्स्ट इज एज। नाउ व्हाट इज एज? दिस एडजेक्टिव टेल्स अस हाउ यंग और ओल्ड समथिंग और समवन इज। ये एडजेक्टिव हमें ये बताता है कि कोई चीज कितनी नई है, कितनी पुरानी है, कितनी युवा है या कितनी वृद्ध है। ये हमें उसकी एज बताती है, उसकी उम्र बताती है, आयु बताती है। तो जो एडजेक्टिव्स किसी नाउन प्रोनाउन की आयु बताते हैं वो सीरीज में डिटरमिनर्स, ओपिनियन और साइज के बाद फॉल करते हैं, यानी फोर्थ नंबर पर फॉल करते हैं। और कौन कौन से वर्ड हैं जो एज एज एडजेक्टिव यूज होते हैं, लाइक ओल्ड, न्यू, एंशियंट, मॉडर्न, ये जो वर्ड हैं ये एज एज यूज किए जाते हैं। नेक्स्ट एडजेक्टिव इज द शेप। नाउ व्हाट डज शेप टेल अस? दिस एडजेक्टिव टेल्स अस अबाउट द शेप ऑफ समथिंग, किसी चीज का क्या आकार है। शेप मीन्स आकार, कि उसका आकार किस प्रकार का है। तो जो एडजेक्टिव हमें ये बताते हैं कि किसी चीज का आकार किस प्रकार का है, तो वो शेप एडजेक्टिव कहलाते हैं। अब चीजें किस किस आकार में हो सकती हैं, जैसे राउंड, स्क्वेयर, वेवी, ट्रायंगलर, ये सब जो हैं हमें किसी भी नाउन की शेप बताते हैं। अगर हम ये कहें कि दैट आई हैव अ रेक्टेंगुलर टेबल, हमारे घर में एक रेक्टेंगुलर टेबल है, या सर्कुलर टेबल है, या मेरे पास एक ट्रायंगुलर शो केस है, हमारे घर में जो शो केस है वो ट्रायंगुलर शेप का है, तो वो जो शेप बता रहे हैं, आकार बता रहे हैं उसमें, तो जो सीरीज है एडजेक्टिव्स की सेंटेंस में वो फॉल करते हैं फिफ्थ प्लेस पर। सबसे पहले डिटर्मिनर, देन ओपिनियन, देन साइज, देन एज एंड देन शेप। यू हैव टू लर्न, आपको ये जो सीरीज है एडजेक्टिव्स की इन्हें लर्न करना पड़ता है। समथिंग समटाइम्स इट इज नॉट बैड टू मग अप थिंग्स, कई बार चीजों को ना मग अप करना बुरा नहीं होता है। हम ऐसे बोलते हैं कि रटना नहीं चाहिए चीजों को, बट व्हेन वी कंटिन्यूअसली हैव द प्रैक्टिस ऑफ इट, जब हम इसकी प्रैक्टिस करते रहते हैं ना, लगातार बार बार इसे रिपीट करते हैं, मन में दोहराते रहते हैं, तो ऑटोमेटिकली ये हमारे दिमाग में फिक्स हो जाता है। और फिर हम जब सेंटेंसेस को फ्रेम करने लगते हैं तो हमें वो एक एक रूल को याद नहीं करना पड़ता, हमारा ब्रेन जो है हमें ऑटोमेटिकली ही उस करेक्ट सीरीज को सप्लाई करता है। तो इसलिए हमें इस सीरीज को ना बार बार ना रिपीट करते रहना होगा, तभी हम इस सीरीज को याद कर पाएंगे और फिर सेंटेंसेस में इसको फ्रेम करते हुए बड़ा ही इजीली हम इसे याद रखते हुए सेंटेंस को फ्रेम कर लेंगे। नाउ नेक्स्ट जो है वो है कलर। अब डिटर्मिनर, ओपिनियन, साइज, एज और शेप के बाद जो एडजेक्टिव फॉल करता है वो है कलर। नाउ व्हाट इज कलर? दिस एडजेक्टिव डिस्क्राइब्स द कलर ऑफ समथिंग। ये एडजेक्टिव हमें उस चीज के कलर के बारे में बताता है कि इस चीज का कलर कैसा है। हम जिस नाउन को क्वालिफाई कर रहे हैं, मॉडिफाई कर रहे हैं, जो कलर एडजेक्टिव है वो हम इसका रंग बताएंगे कि ये रेड है, ब्लैक है, पेल है, व्हाइट है, मल्टी कलर्ड है, तो कलर जो है वो उससे हमें पता चलता है। तो सीरीज में सिक्स नंबर पर फॉल करेगा, सबसे पहले डिटर्मिनर, फिर ओपिनियन, फिर साइज, देन एज, देन शेप एंड देन कलर। बाय द एंड ऑफ दिस वीडियो, जब तक ये वीडियो एंड होगा और आप मेरे साथ इन चीजों को रिपीट करते जाओगे बार बार हर स्टेप के साथ, तो आप ये पाओगे कि जैसे ही ये वीडियो एंड होता है तो आपको ये सीरीज लर्न हो गई है। आपको जब सेंटेंसेस की सीरीज में से आप उसे भरेंगे, सेंटेंसेस में, फिलअप्स में अरेंज करेंगे, तो आपको डिफिकल्ट नहीं होगा, आपको वो रूल की सीरीज रिटन में देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपका ब्रेन उसे ऑटोमेटिकली आपको सप्लाई करेगा और आप बड़े ही सक्सेसफुली वो सेंटेंस फ्रेम कर लेंगे और वो ऑर्डर को याद रखते हुए करेक्ट ऑर्डर में आप एडजेक्टिव्स को प्लेस कर लेंगे। नाउ नेक्स्ट वन इज ओरिजिन। अब ओरिजिन क्या होता है? इट डिस्क्राइब्स फ्रॉम वेयर समथिंग हैज कम और बिलोंग्स टू। ओरिजिन मतलब होता है कि कोई चीज मूल रूप से, मौलिक रूप से कोई चीज जो है वो कहाँ से है, वेयर डज इट बिलोंग टू। जैसे हम लोग इंडिया से बिलोंग करते हैं, वी आर द रेजिडेंट ऑफ इंडिया, हम इंडियन रेजिडेंट हैं, तो हम इंडियन हैं। जो लोग फ्रांस से हैं वो कहलाएंगे फ्रेंच,
जो लोग अमेरिका से हैं वो कहलाएंगे अमेरिकन, जो लोग चाइना से हैं वो कहलाएंगे चाइनीज। आप सपोज करो आपने सेंटेंस बनाया, आई बॉट अ ब्यूटीफुल जैपनीज डोल, तो मैंने एक सुंदर जैपनीज डोल खरीदी। तो ब्यूटीफुल जो है वो ओपिनियन है, हमने उसे पहले यूज किया। जो जैपनीज है वो ओरिजिन है, हमने उसके बाद यूज किया। तो स्टेप बाय स्टेप अगर आप सेंटेंसेस को देखोगे तो आप ये सीरीज जो है वो उस सीरीज के अकॉर्डिंग सेंटेंस एडजेक्टिव्स को फ्रेम करना भी सीख जाओगे। अब ओरिजिन, आई गेस आप ओरिजिन समझ गए हैं क्या होता है, कि कोई चीज बेसिकली कहां से बिलोंग करती है, दैट इज कॉल्ड द ओरिजिन। नेक्स्ट वन इज द मटीरियल। मटीरियल मतलब किसी चीज, कोई वस्तु, कोई संसाधन जिससे कोई दूसरी चीज बनती है, समथिंग दैट इज यूज टू मेक समथिंग एल्स। जब हमने नाउन्स किए थे तब हमने किया था कि मटीरियल नाउन क्या होता है, दैट इज द सेम। नाउ व्हाट डज इट से, क्या होते हैं मटीरियल? इट डिस्क्राइब्स व्हाट समथिंग इज मेड ऑफ। मटेरियल ये डिस्क्राइब करता है कि कोई चीज किस चीज से बनी हुई है। जैसे मैं आपको अक्सर एग्जांपल देती हूँ, दैट योर मदर वेयर्स अ गोल्ड रिंग, गोल्डन रिंग पहनती है मदर, गोल्ड चेन पहनती है, या आर डाइनिंग, वी हैव अ वुडन डाइनिंग टेबल, हमारे घर में एक वुडन डाइनिंग टेबल है, या आई लाइक टू वेयर कॉटन क्लोथ, मुझे कॉटन के कपड़े पहनना पसंद है, या दिस इज एन आयरन बॉक्स, ये एक लोहे का बना हुआ जो है वो बॉक्स है। तो ये वर्ड्स जो है गोल्ड, वुडन, कॉटन, सिल्क, आयरन, मेटल, ये सब जो है मटीरियल है, पेपर एटसेट्रा, ये सब मटीरियल है। तो हम सीरीज में मटेरियल को 8th नंबर पर रखते हैं। हम सीरीज को फिर से रिपीट करते हैं, सबसे पहले डिटर्मिनर, देन ओपिनियन, देन साइज, देन एज, देन शेप, देन कलर, देन ओरिजिन, देन मटेरियल, एंड फाइनली व्हाट डू वी यूज, फाइनली वी यूज पर्पज। पर्पज को सबसे लास्ट में यूज किया जाता है ना। व्हाट इज पर्पज? पर्पज क्या होता है? इट डिस्क्राइब्स व्हाट समथिंग इज यूज फॉर। पर्पज का मतलब होता है कि किसी चीज का क्या यूज है, उसका इस्तेमाल क्या है, किस चीज के लिए प्रयोग किया जाता है, फॉर व्हाट रीजन इट इज यूज फॉर, किस वजह से ये इस्तेमाल किया जा रहा है, किस रीजन के लिए ये इस्तेमाल किया जा रहा है। तो पर्पज जब हम एडजेक्टिव की तरह यूज करते हैं तो एक नाउन भी साथ में यूज होगा। जैसे रोलिंग पिन, घरों में वो रोटी बनाने के लिए, रोटी बेलने के लिए हम एक इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, लकड़ी का। मम्मी को अक्सर देखा होगा आपने किचन में खाना बनाते हुए, तो रोटी बेलने के लिए वो जो पिन यूज किया जाता है ना, बेलन, उसको कहते हैं रोलिंग पिन, ठीक है। एंड रेसिंग कार, रेसिंग कार यानी जो कार जो है स्पेशली रेस के लिए यूज की जाती हैं, उन्हें रेसिंग कार कहते हैं। लाइक स्विमिंग कॉस्ट्यूम, जो कॉस्ट्यूम स्विमिंग करने के समय पहना जाए उसे स्विमिंग कॉस्ट्यूम कहते हैं। तो ये हो गई हमारे डिस्क्रिप्शन की, कौन सी चीज कहाँ कैसे यूज होती है। नाउ लेट अस हैव एन एग्जांपल। उससे पहले हम एक बार फिर से अपनी सीरीज को रिपीट कर लेते हैं कि क्या हमारी सीरीज है। हमारी सीरीज है डिटरमिनर, ओपिनियन, साइज, एज, शेप, कलर, ओरिजिन, मटेरियल एंड पर्पज, और फाइनली जो नाउन हम यूज कर रहे हैं वो इस्तेमाल होता है। लेट अस टेक सम एग्जाम्पल्स, हम एग्जाम्पल्स के जरिए इसको समझने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल आई हैव टेकन, आई सो। अब सपोज कीजिए हमारे पास ये बीच में ब्लैंक है, गर्ल्स। तो हमारे पास जो वर्ड्स यूज किए गए हैं वो है, हमें जो एडजेक्टिव्स इन्होंने दिए वो है ब्लैक हेयर्ड, टू, यंग, इंडियन, टोल एंड ब्यूटिफुल। तो हमने अकॉर्डिंग टू द सीरीज सबसे पहले डिटर्मिनर को पिक करना है। डिटर्मिनर है टू, हमने यहाँ फिल किया हुआ है। लेट अस टेक फ्रॉम हियर, आई सो टू ब्यूटीफुल, टॉल, यंग, ब्लैक हेयर्ड, इंडियन गर्ल्स। तो हमने एक से ज्यादा एडजेक्टिव्स यहाँ पे यूज किए हैं। हमने सबसे पहले यूज किया है टू। क्यों टू का इस्तेमाल सबसे पहले किया? बिकॉज इट इज अ डिटर्मिनर। डिटर्मिनर के बाद आता है ओपिनियन, ब्यूटीफुल इज द ओपिनियन, देन टॉल, टॉल है साइज, वो हमने यहाँ यूज किया है। आफ्टर दैट यंग, दैट इज एज। फिर ब्लैक हेयर हमने यूज किया, दैट इज कलर, एंड फाइनली हमने यूज किया ओरिजिन, इंडियन। तो आई सो टू ब्यूटीफुल, टॉल, यंग, ब्लैक हेयर्ड, इंडियन गर्ल्स। नाउ लेट अस टेक वन मोर एग्जांपल। एक और एग्जांपल के साथ हम इस चैप्टर को समझते हैं। एग्जांपल नंबर टू सेज, आई वांट टू बाय डैश हैंडबैग।
अब हमारे पास जो एडजेक्टिव्स इन्होंने दिए हुए थे वो एडजेक्टिव्स हैं दिस स्मॉल स्क्वेयर ब्लैक एंड रेदर लेदर. तो दिस इज आवर डिटर्मिनर. हमने सीरीज के अकॉर्डिंग दिस को पहले भरा, फिर स्मॉल इज द साइज, स्क्वेयर इज द शेप, ब्लैक इज द कलर, लेदर इज द मटीरियल. तो आई वॉन्ट टू बाय दिस स्मॉल स्क्वेयर ब्लैक लेदर हैंड बैग. नेक्स्ट इज वी आर टेकिंग वन मोर सेंटेंस. माई फ्रेंड गिफ्टेड मी डैश स्वेटर. तो जो हमारे पास एडजेक्टिव्स है वो है एन, एक्सपेंसिव, लॉन्ग, मल्टी कलर्ड एंड वुलन. अब हम इसके सीरीज के अकॉर्डिंग देखते हैं कि मेरे फ्रेंड ने क्या गिफ्ट किया. एन एक्सपेंसिव लॉन्ग मल्टी कलर्ड वुलन स्वेटर गिफ्ट किया. तो एन इज द डिटर्मिनर सीरीज के अकॉर्डिंग. डिटर्मिनर सबसे पहले, एक्सपेंसिव ओपिनियन है, ओपिनियन हमने सेकेंड नंबर पर रखा हुआ है. उसके बाद साइज है, लॉन्ग इज द साइज, ये हमने थर्ड नंबर पर रखा है. इसके बाद साइज के बाद एज, एज इसमें नहीं कहीं मेंशन है, शेप कहीं मेंशन नहीं है, कलर्ड मेंशन है, मल्टी कलर्ड कलर हमने मेंशन किया हुआ है तो हमने ये यूज किया. और फाइनली ओरिजिन नहीं है, मटेरियल है तो हमने मटेरियल यूज किया. तो माय फ्रेंड गिफ्टेड मी एन एक्सपेंसिव लॉन्ग मल्टी कलर्ड वुलन स्वेटर. लेट अस टेक द लास्ट एग्जांपल. आई बोट दैट बिग राउंड वुडन डाइनिंग टेबल. तो सबसे पहले हमने दैट का यूज किया, ये एक डिटर्मिनर है. उसके बाद बिग का यूज किया, ये साइज है. राउंड का यूज किया, दैट इज शेप. वुडन का यूज किया, दैट इज मटेरियल. एंड किस लिए यूज की गई है, डाइनिंग टेबल है, पर्पज से यूज की गई, डाइन करने के लिए, खाना खाने के लिए यूज किया जाता है. तो डाइनिंग टेबल हमने पर्पज यूज किया. तो आर वी फुलफिलिंग द सीरीज, यस. हम सीरीज के साथ मैच करके देखते हैं तो हम पाते हैं कि हाँ, हमने इसे सीरीज के अकॉर्डिंग ही फिल किया हुआ है. तो आई अज्यूम कि ये टॉपिक जो है आपको अच्छे से समझ में आया है. And you will be able to do the exercises related to the topic. But mind it that आपको इसको बार बार practice करना है, otherwise आपकी series भूल जाएंगे. तो आप इसे learn कीजिएगा और अपनी exercises को complete कीजिएगा.